मेरा बेटा लौट आया। मुझे माफ कर लीजिए पिताजी, पता नहीं कहां जाकर मैं अपने पाप धो पाऊं। मेरा बच्चा, कुछ मत कहो बेटा। अगर मैं आज भी तुम्हें नहीं समझ सका तो मैं तुम्हारा बाप कहलाने के लायक नहीं। चलो बेटा घर चलो, घर में दो लोग तुम्हारा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और सिर्फ तुम्हारा नाम लेकर जी रहे हैं। चलो बेटा। तुम्हारी तपस्या इसे वापस लेकर आई है। अरे अब तो रोना बंद करो, अब से जीत तुम्हारा है, सिर्फ तुम्हारा है ना बेटा। बेटा अब एक पल भी इसे इस हाल में मत रखना। ये ले सिंदूर और भर दे इसकी मांग। कल मेरी शादी। मजबूर था कर्जा चुकाने के लिए, आप लोगों की सुख शांति के लिए मैंने अपने आप को वहां भेज दिया। अब मैं आपका नहीं उनका हो चुका। देखो बेटा ये कोई मामूली लड़की नहीं है जो सिर्फ इंतजार कर रही है। तुम्हारे लिए जिंदगी के सारे सुख त्याग करके एक विधवा बनकर तपस्या कर रही है। तुम्हारी विधवा। अगर इसके आंसू की एक भी बूंद इस आंगन में गिरी ना तो भगवान भी तुम्हें माफ नहीं करेगा। अपने माँ बाप को भुलाकर इस बिचारी को इस हाल में छोड़कर कौन सा कर चुका रहे तू? किस मुकाम तक पहुँचना चाहता है? हा? अगर उनसे कहे कि मेरे जैसा कोई यहाँ तुम्हारे इंतजार में है तो वो लोग मानेंगे नहीं। पूजा मुश्किल है तो छोड़ दो, मैं तो बस यूं ही ऐसे ही। पूजा जी